हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर भूपेंद्र सिंह और मैं आपकी नॉलेज फॉर यू सीरीज़ में सेकंड पार्ट, जो कि आजकल बहुत कॉमन है, ये आप सब खांसी जुकाम इससे परेशान रहते होंगे, क्योंकि अब पोल्यूशन भी काफ़ी बढ़ चुका है। और जो हमारे आसपास के लोग हैं, आपने खांसी जो है बहुत ही कॉमनली देखा होगा। तो आज हम उसके बारे में समझेंगे, उनकी होम रेमेडीज़ के बारे में समझेंगे कि हम घरेलू इलाज क्या क्या कर सकते हैं उसमें। और एज अ डॉक्टर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपको ये समझाऊं, तो मैं इसके बारे में आपको समझा रहा हूँ। कफ टॉपिक को केडीटी बेस्ड विद उसका क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स एक्सप्लेन करने की कोशिश की है एक ही पेज में, तो आपको उसे आसानी से याद करने में भी मदद होगी। हम इसे निमोनिक के बेसिस पर और विद नीट पीजी आईनाईसेट एंड यूपीएससी सीएमएस एमसीक्यू डिटेल्ड में डिस्कस करेंगे। सारे क्वेश्चंस आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में आएंगी। और जो भी पीवाईक्यू आए हैं, चाहे यूपीएससी सीएमएस में हो या आईनाईसेट में या नीट पीजी में, तो उन सबको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, आपका कुछ भी इस टॉपिक से रिलेटेड मिस नहीं होगा, तो लास्ट तक देखिए। स्टार्ट करते हैं। कफ को मैंने और एंटीटेसिव्स को, ये सारा जो भी डिटेल डिस्कशन है ये केटीटी बेस्ड है, ताकि आपको इजीली याद रहे और कुछ भी आपका मिस ना हो। कफ के बारे में देखो, कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है टू क्लियर योर रेस्पिरेटरी ट्रैक। जो आपकी सांस की नली है, उसमें अगर कोई भी फॉरेन बॉडी जाती है तो उसको हमारा शरीर खुद निकालने की बाहर कोशिश करता है। उस वजह से हमें खांसी होती है। देखो, खांसी अब दो प्रकार की हो सकती है। बलगम वाली खांसी प्रोडक्टिव है ना, तो वो बेनिफिशियल होती है हमारे लिए, क्योंकि जो म्यूकस आता है उसके साथ जो फॉरेन मटेरियल है, वो फॉरेन बॉडी है, वो रिमूव हो जाती है। एंड ड्राई कफ जो कि हार्मफुल होता है। ठीक है, अब ये कफ रिफ्लेक्स आर्क होता है कि ये कफ जनरेट कैसे होता है। हमारी बॉडी में रिसेप्टर्स होते हैं जो कि डिटेक्ट करते हैं कोई भी। ये मोस्ट सेंसिटिव रिसेप्टर कहाँ पर होते हैं? लैरिंग्स में। ठीक है, मोस्ट सेंसिटिव यहाँ पर होते हैं। देन ब्रोंकाई, आर्नोल्ड नर्व, जो कि हमारी कान की जो एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल होती है वहाँ पर होते हैं। तो इनके द्वारा, जो रिसेप्टर्स के द्वारा डिटेक्ट किया जाता है सिग्नल। एंड देन ये वैगस नर्व और ग्लोसोफेरिंजियल नर्व के द्वारा ये कफ रिसेप्टर्स जो कि हमारे मेडुला में लोकेटेड होते हैं, वहाँ से सिग्नल आता है हमारे लैरिंग्स मसल्स, डायफ्राम एंड रेस्पिरेटरी मसल्स, जिसके द्वारा ये कफ जनरेट किया जाता है। तो इस देखो, ये जो सिम्टम है ये स्टार्ट कैसे होगा? ये स्टिमुलेट किया जाता है, तुम्हारा कोई भी मैकेनिकल इरिटेशन हो सकता है, डस्ट, म्यूकस, किसी एलर्जन के थ्रू, या फिर कोई केमिकल इरिटेंट्स लाइक स्मोक, गैसेस, या फिर इन्फ्लामेशन, है ना। तो ये जो रिसेप्टर्स हैं हमारे स्टिमुलेट हो जाएंगे। देन जो कि हमारे कहाँ पर लोकेटेड होते हैं मैंने बता दिया आपको, लैरिंग्स, ब्रोंकाई एंड आर्नोल्ड नर्व। ठीक है, ये मेन है। और भी जगह होते हैं, प्लूरा, इनमें भी लोकेटेड होते हैं। देन ये सिग्नल जो है वो वेगस के थ्रू लैरिंग्स मसल पे एक्ट करेगा। एंड देन फ्रेनिक के द्वारा डायफ्राम एंड स्पाइनल मोटर नर्व्स के थ्रू इंटरनल कोस्टल नर्व्स एंड एब्डोमिनल मसल्स ये इन्वॉल्व होंगी। तो उसके थ्रू कफ तीन फेजेस में एक्ट करता है। इंस्पिरेटरी, हम डीप इंस्पायर करते हैं सबसे पहले। देन कंप्रेसिव फेज, ग्लोटिस क्लोज हो जाते हैं एंड इंटरनल थोरेसिक प्रेशर इंक्रीज कर जाता है। देन एक्सपल्सिव फेज की सडन ओपनिंग होता है ग्लोटिस का एंड कफ जनरेट होता है। तो ये पूरा मैंने आपको फिजियोलॉजी समझाई है कि कफ जनरेट कैसे होता है। लैरिंग्स मसल, डायफ्राम एंड हमारी इंटरकोस्टल मसल्स एंड एब्डोमिनल मसल्स, इनका रोल होता है। तो मैंने आपको ये और डिटेल में समझाने की कोशिश करी। इस तरीके से हमारा कफ जनरेट होता है। ठीक है, देन टाइप ऑफ कफ मैं आपको समझा चुका हूँ कि प्रोडक्टिव कफ होता है, वो हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। ये निमोनिया एंड ब्रोंकाइटिस के केस में होता है। इस केस में हमें इन्हेलेशन करना चाहिए, स्टीम इन्हेलेशन, है ना। एंड हम नेबुलाइज कराते हैं इस पेशेंट को। ठीक है, वो अभी हम ड्रग्स देख लेंगे कौन सा ड्रग्स कब यूज़ करते हैं। देन ड्राई कफ होता है जो कि नॉन प्रोडक्टिव कफ होता है। ये वायरल यूआरटीआई एंड
कोविड पेशेंट्स में बहुत देखा गया था। ठीक है, इनिशियली कोविड केस में इनिशियली जो होता था वो ड्राई कफ होता था, देन कुछ केसेस में, सम केसेस में प्रोडक्टिव कफ भी देखा गया था। ठीक है, वेट कफ भी देखा गया था। तो कॉजेज ऑफ कफ मैं बता चुका हूँ, ये वायरल यूआरटीआई, इसमें ड्राई कफ होता है, देन अस्थमा ब्रोंकाइटिस, इसमें प्रोडक्टिव कफ, एंड रिफ्लक्स एस इनहिबिटर्स, ये स्मोकिंग, इनके द्वारा भी कफ हो सकता है। ठीक है, हमें एंटीटसिव्स मतलब कफ सप्रेसेंट्स कब यूज़ करना चाहिए? एंटीटसिव, टसिव मीन्स कफ, एंड एंटी मतलब अगेंस्ट, तो ये कफ सप्रेसेंट्स भी कहते हैं इनको। ठीक है, तो इसमें ये कब यूज़ करना चाहिए वो हम देख लेते हैं। ड्राई एंड इरिटेटिंग कफ जब हो, ठीक है, तब हमें दवाइयों का यूज़ करना चाहिए। नाइट कफ जो कि हमारी स्लीप डिस्टर्ब कर रहा है, जिसकी वजह से पेशेंट पूरे दिन इरिटेटेबल रह रहा है, तो हमें ये एंटीटसिव्स यूज़ करना चाहिए। एंड पोस्ट वायरल कफ है तो यूज़ करना चाहिए। लेकिन कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या हैं? हमें कभी भी प्रोडक्टिव कफ में यूज़ नहीं करना चाहिए। अस्थमा सीओपीडी में एंटीटसिव्स को यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे जो भी एलर्जेंस हैं उनको रिमूव कर रही है बॉडी। ठीक है, एंड प्रोडक्टिव कफ खुद बेनिफिशियल होता है, तो उसको हमें सप्रेस नहीं करना चाहिए बाय गिविंग कफ सप्रेसेंट्स। ठीक है, ट्रीटमेंट की बात करें तो देखो, घर में हनी का ही हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चों में, बेबी में कभी भी ये नहीं देना चाहिए 1 साल से नीचे। ठीक है, नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये बच्चों में बहुत साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं इसके। हमने क्लॉस्ट्रिडियम का नाम सुना है, उसकी वजह से ये कॉज करता है, तो ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है बच्चे में। एंड देन वार्म वाटर ये यूज़ करना चाहिए कफ के लिए। एंड जिंजर और तुलसी की चाय ये हम यूज़ कर सकते हैं। एंड स्टीम इनहेलेशन करना चाहिए, ठीक है, घर पर। तो ये मेन ट्रीटमेंट है जो हम घर पर कर सकते हैं। लेकिन अगर 14 डेज से ज़्यादा कफ रहता है तो हमें टीबी के बारे में भी सोचना चाहिए। देखो, कफ ऑन द बेसिस ऑफ ड्यूरेशन मैं आपको बता चुका हूँ कि एक्यूट कफ, सब एक्यूट, एंड देन क्रोनिक कफ। ठीक है, लेस देन 3 वीक्स इज एक्यूट कफ, देन सब एक्यूट इज 3 to 8, और क्रोनिक कफ इज मोर देन 8 वीक्स। ठीक है, तो इस केस में हमें डॉक्टर टीबी को भी सोचना चाहिए। एंड देन उसके हिसाब से उसकी सारी डायग्नोसिस कराने के बाद, सारे इन्वेस्टिगेशन कराने के बाद, हमें अगर टीबी डायग्नोस होता है तो उसका एटीटी स्टार्ट करना चाहिए पेशेंट्स का। ठीक है, जो कि मिनिमम 6 मंथ्स तो चलेगा ही अगर टीबी डायग्नोस होता है तो। ठीक है, लेकिन हमें पता कैसे पड़ेगा? वो हम इन्वेस्टिगेशंस कराएंगे। इसके लिए सीबी नाट होता है, स्पूटम कल्चर करा सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी इन्वेस्टिगेशंस हमें करानी चाहिए। ठीक है, ताकि कुछ मिस ना हो, क्योंकि जो टीबी है वो कॉन्टेजियस होता है, हम ये अपने परिवार वालों को फैला सकते हैं, तो उसका भी हमें ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, अब हम एंटीटसिव्स की बात करते हैं। देखो, एंटीटसिव्स के लिए ड्रग्स फॉर कफ, ये केडीटी में बहुत अच्छा डायग्राम क्लासिफिकेशन दिया था। तो केडीटी क्लासिफिकेशन मैंने ये डायरेक्ट वहीं से लिया है। ठीक है, अब इसको याद कैसे करेंगे? देखो, कुछ चीज़ें हम घर पर कर सकते हैं। कफ डिमल्सेंट्स, फेरिंजल डिमल्सेंट्स, जो कि स्मूथ करते हैं फेरिंग्स को। एंड देन एक्सपेक्टोरेंट्स एंड एंटीटसिव्स एंड एडजुवेंट एंटीटसिव्स, जो कंप्लीमेंट्री काम करते हैं। ठीक है, एडिशनल इफेक्ट्स, एडजुवेंट मीन्स एडजुवेंट इन सपोर्ट टू एंटीटसिव्स। ठीक, तो सबसे पहले फेरिंजल डिमल्सेंट्स की बात करते हैं। ये स्मूथ करते हैं, डिमल्सेंट्स मतलब डिक्रीज कर रहे हैं, है ना, तो स्मूथनिंग करते हैं। तो ये इसमें हम लोजेंसिस की यूज़ कर सकते हैं। सिरप्स, ग्लिसरीन एंड लिक्वरिस ये यूज़ कर सकते हैं। एक्सपेक्टोरेंट्स में म्यूकोकाइनेटिक्स, ये हमारे जो कफ है उसको
इन्हेंस करते हैं। तो सिक्रेशन इन्हेंसर, इसमें पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, ग्वानिफेंसिन एंड टोलुबाल्सम, वसाका एंड अमोनियम क्लोराइड आता है। इसमें मेन हम जो यूज़ करते हैं वो ये तीन हैं। पोटेशियम, ग्वानिफेंसिन हम यूजुअली यूज़ करते हैं। एंड म्यूकोलाइटिक्स में ब्रोमहेक्सिन यूज़ किया जाता है, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। जो यूजुअली यूज़ किए जाते हैं वो ब्रोमहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सोल यूज़ किए जाते हैं। एंड एंटीटैसिड्स, कफ सेंटर सप्रेसेंट्स। कफ सेंटर हमारे कहाँ पर थे? जो मेडुला में। तो ये उन पर काम करेंगे। तो इसमें ओपियोइड्स आते हैं, नॉन ओपियोइड्स, एंटीहिस्टामिनिक्स एंड पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर। ओपियोइड्स में कोडीन आता है, ये एडिक्टिव होता है, ठीक है, एडिक्शन होता है कोडीन का, ठीक है, इसलिए इसे सिर्फ और सिर्फ सीवियर ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है, ठीक है। ओपियोइड्स, इथाइल मॉर्फिन एंड फॉलकोडीन, ये ओपियोइड्स हैं तो सारे के सारे ये क्या होते हैं? एडिक्टिव होते हैं, इनका एडिक्शन होता है। नॉन ओपियोइड्स, नॉस्कैपिन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन एंड क्लोफेडाइनोल, ये डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन मोस्ट कॉमनली यूज्ड होता है। एंटीहिस्टामिनिक्स में क्लोरफेनेरामीन, डाइफेनेट्रामीन एंड प्रोमेथाजीन, जो कि बच्चों में यूज़ किया जाता है ज़्यादातर, ठीक है, प्रोमेथाजीन। एंड पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर, प्रोनोक्साडायाजीन। एंड एडजुवेंट एंटीटसिड्स में आते हैं तुम्हारे ब्रोंकोडायलेटर्स, जो कि साल्ब्यूटामोल एंड टैब्यूटालिन होते हैं। साल्ब्यूटामोल मेनली अस्थमा में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स था जो क्लियर करता है तुम्हारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ऑफ सिक्रीशंस, फॉरेन पार्टिकल्स एंड इरिटेंट्स को। तो कफ बेनिफिशियल होता है इन प्रोडक्टिव कंडीशंस, बट हार्मफुल होता है व्हेन ड्राई एंड परसिस्टेंट हो, ठीक है। ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो स्टीम इनहेलेशन हमें करना चाहिए घर में एटलीस्ट, ठीक है, कुछ भी नहीं है हमारे पास तो। एंड अदर होम रेमेडीज़ जो हम कर सकते हैं वो है सॉल्ट वाटर गार्गल कर सकते हैं। एंड सॉल्ट वाटर गार्गल, तुलसी चाय पी सकते हैं। गर्म चीज़ें जो हैं वो बेनिफिशियल होती हैं। एंड हमें गर्म कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है। एंड एंटीबायोटिक्स जो हैं वो तभी यूज़ करनी चाहिए अगर ज़रूरत है ना, वरना नहीं यूज़ करनी चाहिए। वरना हमारा जो मेन ट्रीटमेंट होता है वो होम रेमेडीज से ही हो जाता है। और कफ जो है वो ओपियोइड्स बहुत कम यूज़ करने चाहिए क्योंकि इनका एडिक्शन होता है, ठीक है। एंड मेन जो ट्रीटमेंट हम बेबी में यूज़ करते हैं वो प्रोमेथाजीन यूज़ करते हैं। मोस्ट कॉमनली तुम्हारा डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन एंड म्यूकोलाइटिक्स यूज़ किए जाते हैं, जो कि ब्रोमहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सोल होता है, ठीक है। एंड अस्थमा केस में हमें साल्ब्यूटामोल यूज़ करना चाहिए, ठीक है। ये हमारा ट्रीटमेंट हो गया। एंड PYQ जो इससे रिलेटेड आए हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग मोस्ट कॉमनली यूज नॉन ओपियोइड एंटीटसिव्स। तो इसका आंसर हमारा क्या जाएगा, आप बताएंगे? डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, ठीक है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन एक्ट सेंट्रली ऑन कफ सेंटर पे काम करता है, कोई इसका एनाल्जेसिक इफेक्ट नहीं होता एंड ना ही रेस्पिरेटरी डिप्रेशन कॉज करता है इन थेरेपेटिक डोज। तो ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड एंटीटसिव्स होता है इन क्लिनिकल प्रैक्टिस, ठीक है। और ये कोडीन के ऊपर प्रेफर किया जाता है, प्रेफर्ड ओवर कोडीन, बिकॉज क्योंकि इसमें लैक ऑफ डिपेंडेंस, एडिक्शन नहीं होता है। कोडीन में क्या था, मैंने आपको एक्सप्लेन किया, कोडीन में एक ओपियोइड है तो उसमें एडिक्शन होता है, ठीक है। नाउ नीट PG 2017 में हम देखो सबसे पहले नीट PG क्वेश्चंस को एक्सप्लेन कर रहे हैं। ये सारे नीट PG क्वेश्चंस हैं। इसके बाद INA सेट के क्वेश्चंस भी एक्सप्लेन किए जाएंगे। एंड देन है ना वो देन CMS के क्वेश्चन भी एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो आप वेट करें, मैं अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ सर। क्वेश्चन नंबर 2, नीट PG 2017 में ये क्वेश्चन आया था, एंटीटसिव्स आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन विच ऑफ द फॉलोइंग कफ। तो प्रोडक्टिव कफ में एक्सप्लेन है ना, ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। प्रोडक्टिव कफ में ये, क्योंकि प्रोडक्टिव कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, इसमें
सप्रेशन लीड्स टू रिटेंड सिक्रीशन, अगर हम सप्रेस कर देंगे तो रिटेंड सिक्रेशंस एंड सेकेंडरी इन्फेक्शन रह जाएगा एंड एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन कॉज कर सकता है क्योंकि एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन की वजह से। तो केडीटी का ये गोल्डन रूल है, नेवर सप्रेस प्रोडक्टिव कफ को हमें कभी भी सप्रेस नहीं करना चाहिए, और इस केस में हमें स्टीम इनहेलेशन करना चाहिए, ठीक है, मेनली, ठीक है, ताकि वो और म्यूकोलाइटिक्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक। एंड नीट पीजी 2018 में क्वेश्चन आया था, विच ओपियोइड इज मेनली यूज्ड एज एंटीटसिव रेदर देन एनाल्जेसिक। तो मॉर्फिन थोड़ी, तो आंसर जो जाएगा हमारा कोडीन जाएगा इसमें, ठीक है। ये वीक एनाल्जेसिक होता है, स्ट्रॉन्ग एंटीटसिव होता है एंड एक्ट कहाँ पर, मेडुलरी कफ सेंटर्स पे काम करता है। तो कोडीन का मेमोरी ट्रिक हम क्या याद रख सकते हैं, कफ मोर देन पेन, ठीक है। नीट पीजी 2019 में भी देखो 17 में आया, 18 में आया एंड लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं रिपीट, ठीक है ना। 16 में आया, 17 में आया, 18 में क्वेश्चन नहीं आया, सॉरी, 19 में क्वेश्चन आया रिपीट। विच ऑफ द फॉलोइंग सप्रेसिस कफ बाय रिड्यूसिंग सेंसिटिविटी ऑफ कफ रिसेप्टर्स पे काम करके कौन सप्रेस करता है कफ को। इसका आंसर जाएगा तुम्हारा बेंजोनेट, क्योंकि ये ओपियोइड्स होते हैं, ये नॉन ओपियोइड्स हैं, ये सब कहाँ पे काम करते हैं, केडीटी का क्लासिफिकेशन एक बार दोबारा देख लेते हैं। ये नॉन ओपियोइड्स, ओपियोइड्स, ये सब एंटीटसिव्स होते हैं और ये कफ सेंटर सप्रेसेंट्स होते हैं। बल्कि बेंजोनेट एक पेरिफेरली एक्टिंग एंटीटसिव होता है, जो कि एक्ट एज लोकल एनेस्थेटिक ऑन स्ट्रेच रिसेप्टर्स इन रेस्पिरेटरी ट्रैक। तो ये आंसर जाएगा, और ये भी फोल्कोडीन भी क्या होता है, ओपियोइड्स होता है। तो ये सब के सब सेंट्रली एक्टिंग एंटीटसिव्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नीट पीजी 2020 में जो क्वेश्चन आया है, विच एंटीटसिव हैज़ हाई एब्यूज पोटेंशियल। तो वो मैं बता चुका हूँ आपको। इस क्वेश्चन का आंसर, विच एंटीटसिव हैज़ हाई एब्यूज पोटेंशियल एट हाई डोज, हाई डोज बोला है इन्होंने, इसलिए इसका आंसर डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन जाएगा, वरना ये कोडीन का जो एब्यूज पोटेंशियल होता है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि ये बॉडी में जाके मेटाबोलाइज होकर मॉर्फिन में कन्वर्ट हो जाता है एंड ये मोर एब्यूसिव होता है, ठीक है। देन इसलिए इसका आंसर डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन जाएगा, क्योंकि इसमें हाई डोज अलग से मेंशन किया गया है। तो ये एट हाई डोज एन डी एम एन डी ए एंटागोनिस्ट कॉज करते हैं और कॉजेज ईफोरिया, हेलुसिनेशंस एंड इंक्रीजिंगली टेस्टेड इन रिसेंट एग्जाम, ठीक है। नीट पीजी 2021 में एक क्वेश्चन आया रिलेटेड टू एंटीटसिव, विच ड्रग एक्ट्स ऑन कफ सेंटर बट डज नॉट कॉज रेस्पिरेटरी डिप्रेशन। तो इसका आंसर डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन जाएगा, क्योंकि ये सारे के सारे ओपियोइड्स हैं, ये भी ओपियोइड्स ओपियोइड्स ओपियोइड्स। तो एक्सप्लेनेशन, सेंट्रल एक्शन लेकिन नो ओपियोइड रिसेप्टर एक्टिविटी, तो ये सेफ होता है इन थेरेप्यूटिक डोज, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग हैज़ एंटीटसिव एंड एंटीहिस्टामिनिक एक्शन। तो इसका आंसर डाइफेनेड्रामीन जाएगा, क्योंकि केडीटी का दोबारा से क्लासिफिकेशन देख लेते हैं एक बार। ये एंटीहिस्टामिनिक्स में 3 ही ड्रग्स आते हैं, क्लोरफेनिड्रामीन, डाइफेनेड्रामीन एंड प्रोमेथासिन, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन दिया था वो डाइफेनेड्रामीन दिया था, इसका आंसर डाइफेनेड्रामीन चला जाएगा, ठीक है। ये फर्स्ट जनरेशन H1 ब्लॉकर होता है, सेडेशन कॉज करता है एंड एलर्जिक कफ में डाइफेनेड्रामीन यूज़ किया जाता है, ठीक है।
ये मल्टीपल टाइम्स एक एआई जब पहले एग्ज़ाम होता था तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। साइट ऑफ कफ सेंटर इज लोकेटेड इन, तो वो मैं बता चुका हूँ आपको, मिडल ऑफ लंगर में, ठीक है। एंड घर पर हम क्या क्या प्रिकॉशन यूज़ कर सकते हैं ये मैं आपको दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो घर पर हम गर्म दूध, हल्दी वाला दूध, ठीक है, एंड पेपरमिंट मिक्स करके हम पी सकते हैं, ठीक है। एंड मैपल सिरप और सिनामन ये भी होम रेमेडीज़ में आते हैं जो कि कफ के प्रिकॉशन में यूज़ कर सकते हैं। साथ में हम को हॉट वाटर पीना चाहिए एंड स्टीम इनहेलेशन, ठीक है। प्रिकॉशन में हमें क्या करना चाहिए, हल्दी वाला दूध पी सकते हैं, ब्लैक पेपरमिंट, सिनामन, एंड ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, गर्म होती हैं, तो हमारे घर में ये यूज़ की जाती है फॉर एज अ होम रेमेडीज़, ठीक है। एंड साथ में हमें स्टीम इनहेलेशन करनी चाहिए, ठीक है। एंड गर्म पानी पीना चाहिए, ठीक है। एंड आप चाय वैसे प्रेफर नहीं करते हैं लेकिन गर्म चीज़ें प्रेफर की जाती हैं, इसलिए तुलसी वाली चाय भी आप पी सकते हैं, ठीक है, एज अ होम रेमेडी, जो कि कफ में आपको मदद करेंगे। एंड ट्रीटमेंट में आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, दैट्स ऑल। एंड सीएमएस में भी इससे रिलेटेड अभी तक 2 क्वेश्चंस आए हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक पेशेंट विद ब्रेथलेसनेस एंड ओकेशनल ड्राई कफ के साथ आता है। ऑन एग्जामिनेशन बायलेटरल बेसल क्रैफ्ट्स मिलते हैं उसमें, एंड पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट शो डिक्रीज टीएलसी, टोटल लंग कैपेसिटी इसकी डिक्रीज एंड डिक्रीज वाइटल कैपेसिटी विद नॉर्मल FEV1 एंड ये। तो मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस की क्या जाएगी, देखो FEV1 नॉर्मल है एंड दोनों कैपेसिटी डिक्रीज्ड है, तो ये क्या है, ये रेस्ट्रिक्टिव लंग डिजीज़ है, रेस्ट्रिक्टिव लंग डिजीज़ है, और इसमें साथ में बेसल क्रेफ्ट्स प्रेजेंट्स हैं और ड्राई कफ है, तो इसका आंसर जाएगा इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ड्राई कफ मेंशन किया गया है एंड ठीक है, तो हमें डायग्नोस करना चाहिए, उसके हिसाब से हम उसका ट्रीटमेंट चलाएंगे। यहाँ पे इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस है, इसमें मेन नेबुलाइजेशन स्टार्ट की जाएगी पेशेंट्स की, ठीक है, एंड उसके हिसाब से फिर आगे का ट्रीटमेंट किया जाएगा, ठीक है। 2017 में जनरल मेडिसिन में एक क्वेश्चन आया था इससे रिलेटेड, ये वैसे मेडिसिन की क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन रेस्पिरेटरी मेडिसिन से रिलेटेड है और कफ मेंशन किया गया था, तो इसलिए मैं ये क्वेश्चन एक्सप्लेन कर रहा हूँ। CMS 2017 में ये क्वेश्चन आया था। 20 ईयर मेल, फीवर, कफ और चेस्ट पेन के साथ आए हैं, एक्सरे शो कर रहे हैं लेफ्ट अपर जोन कंसोलिडेशन, तो कर्व स्कोर क्या होगा इसका, देखो कर्व स्कोर की बात की गई है, तो कर्व के लिए याद करने का कर्व 65 स्कोर, जो कि किसके लिए होता है, निमोनिया के केस में होता है, ठीक है। तो निमोनिया के केस में कर्व 65 स्कोर हमें याद रखना होता है, तो इसमें आता है C से U R B एंड 65, C से कन्फ्यूजन, इसके लिए 1 पॉइंट दिया जाता है। U से यूरिया मोर देन 7 मिलीमोल पर लीटर, तो इसके लिए 1 पॉइंट दिया जाता है। रेस्पिरेटरी रेट मोर देन इक्वल टू 30, 1 पॉइंट फॉर दिस, एंड B SBP सिस्टोलिक BP लेस देन 90 mmHg और डायस्टोलिक लेस देन 60 mmHg, इसके लिए 1, तो और 65 एज मोर देन 65, इस अकॉर्डिंग इसको भी 1 पॉइंट दिया जाता है, तो इस अकॉर्डिंग कब स्कोर दिया जाता है, तो यहाँ पर एज तो लेस देन 65 है, तो ये तो नहीं कंसिडर किया जाएगा। यहाँ पर अपर जोन कंसोलिडेशन, चेस्ट पेन एंड फीवर, ये सारे सिम्टम्स दिए हैं इस केस में, तो इस केस में आंसर जो है वो तुम्हारा 0 जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एज भी लेस देन 65 है और बाकी ना कन्फ्यूज़न का मेंशन है, ना यूरिया ना रेस्पिरेटरी रेट,
ना बीपी के बारे में कुछ मेंशन है, सब कुछ जीरो रहेगा एंड स्कोर इज जीरो। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन INSET 2020 में आया था कि एंटीटेसिव विच हैज़ अब्यूज पोटेंशियल। तो इसका आंसर यूज पोटेंशियल मैंने जैसा कि एक्सप्लेन किया, कोडीन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फन दोनों में होता है। कोडीन में ज़्यादा होता है, लेकिन हम थेरापेटिक किस ड्रग को यूज़ करेंगे, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, तो उस बेसिस पे इसका आंसर ये क्या आंसर जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सेंट्रली एक्ट ऑन कफ रिसेप्टर्स एंड ओपियोइड से रिलेटेड होता है। एट हाई डोज ये यूफोरिया, डिसोसिएशन एंड एब्यूज कॉज करते हैं। तो ठीक है। एंड डज नॉट कॉज रेस्पिरेटरी डिप्रेशन एट थेरापेटिक डोज, इसका आंसर इसलिए ये गया है। एंड विच एंटीटेसिव सप्रेसेस कफ विदाउट कॉजिंग रेस्पिरेटरी डिप्रेशन। नोस्कैपिन इसका आंसर है। नोस्कैपिन ये नॉन ओपियोइड एंटीटेसिव होता है जो कि सेंट्रली एक्ट करता है, कोई नो एनर्जी, नो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, नो डिपेंडेंस, दैट्स वाई ये आंसर होगा। एंड विच ड्रग एक्ट्स पेरिफेरली बाय एनेस्थेसाइजिंग स्ट्रेच रिसेप्टर्स। तो आप ये देख सकते हैं बेंजोनेट। ये क्वेश्चंस जो हैं INSET के वो नीट पेज में रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, सेम क्वेश्चन है ये, अभी ऊपर वाले भी दोनों क्वेश्चन रिलेटेबल ही थे। ठीक है। ये लोकल एनेस्थेटिक होता है, लाइक एक्शन एंड डिक्रीज सेंसिटिविटी ऑफ कफ रिसेप्टर्स, यूज्ड इन इरिटेटिंग ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। बेंजोनानेट ये ऑन लंग रिसेप्टर काम करते हैं, ऐसे हम याद रख सकते हैं इसको। एंटीटेसिव्स आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन प्रोडक्टिव कफ। तो प्रोडक्टिव कफ ये अस्थमा में होता है। अस्थमा में प्रोडक्टिव कफ हमने दो ही नाम याद रखे थे, एक अस्थमा, एक COPD, न्यूमोनिया। ठीक है, ये तो आप ये याद रखेंगे। ठीक है, क्योंकि म्यूकस टेंशन कॉज करेगा जिसकी वजह से एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन और पेशेंट के लिए कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकते हैं। विच ड्रग इज कॉमनली यूज्ड एज एंटीटेसिव्स। तो इस कोडीन यूज़ किया जाता है, अगर इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन आंसर होता है तो वो जाता। ठीक है। वैक्सीन और ये मेडलरी को सेंटर पे काम करते हैं। ठीक है। INSET 2021 में क्वेश्चन आया, फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिनिक्स मेनली यूज्ड इन कफ, क्योंकि इनका सेडेटिव इफेक्ट होता है। ठीक है। डाइफेनाइड्रामीन, क्लोरोफेनिरामीन ये एलर्जिक कफ में यूज़ किए जाते हैं और सेडेटिव प्लस एंटी कोलिनर्जिक एक्शन होता है। INSET 2022 में एक क्वेश्चन आया कि कौन सा प्रोडक्टिव कफ में यूज़ नहीं करना चाहिए। तो प्रोडक्टिव कफ में हमारा डेक्स्ट्रोमेथोर्फन यूज़ नहीं करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये कफ सप्रेसेंट्स होते हैं और कफ सप्रेसेंट्स कॉन्ट्राइंडिकेटेड होते हैं प्रोडक्टिव कफ में। सप्रेसिस कफ रिफ्लेक्स और ये causes retention. ठीक है, that's all. Thank you friends, that's all from my side. Please like, share, subscribe. Thank you.